So this time I ordered Agaro hair dryer from Myntra और honestly काफ़ी ख़राब पैकेजिंग में आए हैं. So it has got 3 extensions. ये डिफ्यूज़र है, इसका एग्जैक्ट यूजेज मुझे अभी पता नहीं है. एंड इट्स अ कोम. आप बालों को ड्राई करते करते आप कोम और स्टाइल कर सकते हो. हियर इज़ द कॉन्सेंट्रेटर एंड इट डज हैज़ अ वारंटी कार्ड. ये मुझे पढ़ना है कितने महीने की वारंटी है. आई गेस 6 months ऑफ वारंटी. एंड इट इज़ द हेयर ड्रायर. इसका काफ़ी कूल फीचर ये है कि आप इसको कोल्ड कोल्ड एयर भी आता है इसमें, कोल्ड से हॉट. सो इफ़ यू डोंट हैव लाइक हीट प्रोटेक्शन और समथिंग लाइक दैट, आप ये कोल्ड एयर यूज़ कर सकते हो बालों के लिए. एंड यू कैन स्टाइल देम एज वेल. आई गेस अगर ये चलेगा तो इट्स रियली नाइस. एंड इसका प्राइस है 1259 आई गेस, एंड आई गॉट इट फॉर 1059 फ्रॉम मिंत्रा एज ऑफ सम सेल. सो या